कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक जब कभी भी बाढ़ आती थी या फिर लोग मुसीबत में थे, तब पंजाब वहाँ पर जाकर सबसे पहले खड़े हो जाते थे लोगों की मदद के लिए। बेशक आज भी करते हैं, लेकिन आज पंजाब में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। पंजाब में 23 में से 22 जिले पानी के अंदर डूबा हुआ है। पंजाब में जानवर पानी में ऐसे बह रहे हैं जैसे कि कोई मछली बह रही हो। वहाँ के लोग, जानवर प्रकृति की इस कहर से बहुत ज्यादा परेशान है। इसीलिए इस कठिन समय में पंजाब के मशहूर सिंगर दिलजीत ने अमृतसर की 10 गाँव गोद ले लिया। सलूट है बंदे को। और गाइस, आपसे भी जितना हो सके, जैसे हो सके, मदद जरूर करें।